अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करूंगा अल्लाह के फजल करम से आप सब खैरियत से होंगे। ये टोयोटा अनोवा गाड़ी है। इसके रेडिएटर के पंखे की आवाज़ है, तो इसी वजह से गाड़ी शोर भी कर रही है। ये पंखा आप देख रहे हैं किस तरह टूटने पे आया हुआ है। इसको आज हम खोलेंगे, इसकी पूरी वीडियो हमारे साथ देखें। आपको किसी भी गाड़ी का पार्ट्स चाहिए हो तो आप तनोली ऑटो पे रब्ता करके अपना सामान मंगवा भी सकते हैं और शॉप पे विज़िट भी कर सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें और अपनी राय का इज़हार हमें कमेंट्स बॉक्स में दें, ताकि हमें पता चले कि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है या नहीं। तो दूसरा, अपनी गाड़ी में कोई भी मसला हो तो फ़ौरन मैकेनिक से रजू करनी चाहिए, क्योंकि ये हादसों का सबब बनता है। तो अपनी गाड़ी को बिल्कुल बेहतरीन रखा करें। तो आज हम आपको बताएंगे कि इस गाड़ी का टाइमिंग, मेन चीज़ होती है टाइमिंग सेट करना। तो ये आज हम आपको बताएंगे कि इसका टाइमिंग किस तरह सेट होता है। हर गाड़ी का टाइमिंग का मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार है, तो आज हम आपको वो भी साथ दिखाएँगे। आप हमारी वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दिया करें। हमारे चैनल को भी लाइक और सब्सक्राइब किया करें, क्योंकि हम यहाँ पे आपको हर किस्म की मालूमात देते हैं। तो आप तक हर किस्म की मालूमात पहुँचने के लिए हमारे बेल आइकन और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। इसलिए तो हमारे साथ जुड़े रहें। हम इसको स्टार्ट करके भी आपको दिखाएंगे कि किस तरह इसको स्टार्ट किया जाता है और इसका मसला हल किया जाता है। ये हमारे पास बेहतरीन मैकेनिक भी मौजूद है।